खावण आराम कर रहे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम अखिंदे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करना कि मेरे तमाम दोस्त ठीक है। अच्छा दोस्तों, मैं मोहम्मद नुमान तो साडे मेरा यूट्यूब चैनल चांडी ऑफिशियल। दोस्तों अगे तो डेली दी तो अपडेट है काम दी। आज तक जरी अपडेट है अपनी लेबर को घेन के बाग च आ गया है, क्योंकि घर आ गया से सारे को पता हुई सेठ दे चावल के पानी लगा पिया होने तक पीछे पानी बोर चलता पिया छोड़ दिया जाएगा, वीडियो नहीं बन सकी थे। बाकी हूँ अस इंजॉय करने पे मौसम ही बड़ा बेहतरीन है। ते बाकी छोकरे बोर छोड़ दे धां के हिट सकड़े ने ये देखो। ओके मसला ना पता को ते बाकी जरा ना अंब इतना बड़ा मकसद है ढेर ये जरा अंब है ना, ये है काले चौंसे दे अंब है, ब्लैक चौंसा है इतना है ज्यादा मकसद है काले चौंसे ने ते चिट्टा चौंसा ये है एक, लेकिन ऊंचा है उन्हें अंबियां साढ़े हथे कहनी है वो पीछे जाते वो तो दिखूंगा। बाकी पूरा तमाम बाग ये देख देखो वीआईपी मतलब माहौल बना खड़े, सूरज भी है थोड़ा थोड़ा, मौसम भी अच्छा है। तो हूँ बाद जरना ड्रोक के मेरे नाल कैमरे के पीछे आने बन भाई असा वीडियो जा वनूँ असा वीडियो जा वनूँ। ते बाकी अंबे का फल चेक कराए ये देखो कट माहौल है। बाकी अंबे का जरा मालिक है वो भी बैठे दिया मोहम्मद अब्दुल रज़ाक खान चांडिया साहब, ये हैं ओनर हैं समझिए रकबा दे मालिक भी हैं, ये बाग दे मालिक भी हैं, ते ये भी ये समझ सेठ ही सादा मालिक है ये समझ क्यों नहीं थी बनते ना सही है मालिक है, अल्लाह खैर करे, कोशिश नाकाम थे जितना भी था। बाकी दोस्तों आज की वीडियो अगर तो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब और बेल वाले आइकन को पट के बुकेसो, क्योंकि थोड़े बेल वाले आइकन को पट के बुकावन नाल सारी हर नोटिफिकेशन थोड़े तक पहुँचती रहती है। अगर एक ना कुछ करे तो वालू वीडियो एक जड़ी देख सोंगे बाद बस उसी क्योंकि नोटिफिकेशन आ नहीं कहना उसी ते बेसिक ही है। दोस्तों ऐसा फैमिली जूस पियोगे ना, क्या जूस रुपये दे गया सारे बंदे सारे जूस पिलाओगे। कौन कौन जूस पी रहे हाथ खड़ा करे ये भर्ती गए सारे जूस सारे जूस पी महीने अतरे भी जगह सारे लगे मसला को नहीं था जाऊं नहीं दीवाना लगे टेलर के ना पता करना है कपड़े का नया कदम, अभी मेरा एक ही सूट कहने दीजिए भैया दे दें कितना सूट है।